Let us now come to the next point. This is, I think, the 27th lecture, which devotes to vision for holistic technologies, holistic production systems, and management of products. And these things are very relevant for us. They are the areas of our research. Hum log isi area mein kaam karte hain, hum aur aap log. So, by now you have understood that as a result of this whole analysis, as a result of this whole understanding, we can now chalk down the criteria. Kitab mein wo criteria aur detail mein bhi aap dekhenge. We can chalk out the criteria, mote mote taur pe eco-friendly, people-friendly, responding to the actual needs, you know, properly articulated needs of our physical facilities. और इस तरह से वी कैन डिसाइड द नंबर ऑफ क्राइटेरिया अवर टेक्नोलॉजी शुड नाउ सूट दोज क्राइटेरिया एंड वी कैन देन ट्राई टू यू नो प्रमोट सच टेक्नोलॉजी. इस संदर्भ में आई कैन गिव यू सर्टन एग्जाम्पल्स आई टोल्ड यू. सर एक फर्दर प्लीज डिफरेंशिएट विजन मिशन एंड गोल. डिफरेंशिएट बिटवीन विजन मिशन विजन मिशन एंड गोल. देखिए गोल तो है लक्ष्य है ना कि किस दिशा में हमको जाना है. विजन इज ऑफकोर्स अ फ्रेमवर्क दैट इन ऑर्डर टू मूव इन दैट डायरेक्शन वॉट एग्जैक्टली विल बी अवर यू नो वे ऑफ लुकिंग एट थिंग्स वॉट विल बी दी यू नो ड्राइविंग पैरामीटर्स इन द डायरेक्शन. According to that, this is the word as presently, you know, people are putting, you know, although presently they are only putting for decorational purposes. जब भी आप देखेंगे ना अपने colleges में भी कहीं पे भी vision mission उसमें कुछ भी लिख दिया जाता है. पर actually तो यही है कि इस दिशा में जाना है. This is what is the goal which we have to achieve. To fructify this goal, you know, this is how, this is the wherewithal or this is the guidelines to go in that direction. And the mission is to actualize those. इस तरह से हम इस दिशा में जाएंगे. पहले ये स्टेप लेंगे फिर ये स्टेप लेंगे फिर ये स्टेप लेंगे. इस तरह की जो प्लानिंग है उसको हम मिशन कह सकते हैं. ठीक. पर मोटे मोटे तौर पे तीनों चीजों को मिला के यही है कि हमें अपना गंतव्य स्पष्ट हो जाए. किस दिशा में जाना है कैसे जाना है असली बात तो यही है. ठीक. टारगेट लक्ष्य गंतव्य टारगेट Let us look at these to some extent, just to exemplify. The context I have told you that you can take my case study. As I told you, I am a mechanical engineering teacher, and I started my career with the area in internal combustion engines. How I picked up that area is just incidental. But that is the area I chose. That was one of the areas of mechanical engineering, thermal engineering. So I started working on that. Now, as long as the objective was that in this area I have to do some research which people can appreciate. I have to do PhD in this, I have to guide some PhDs because that is my requirement. That's how I get my promotion. As long as the way of looking at that was in that direction, so the trend as is prevalent. One looks at what is people are talking about in engineering journals, in the contextual journals. What is the thing people are talking more about? So you go through them and then you try to search out. Okay, this is something on which I should work. More people are talking about this, and in that fashion you try to move in that way. Even if you are genuine, then only taking guidance from there, you try to find out what is really the need in this particular area to do research. So you try to find out and try to do things as per your, facilities, competence, etc. This is one way. This is how we also did. And so first some 10-15 years, we also, moved on the same lines. Then, once
these types of considerations started coming into mind, immediately the question rose that in the area of my interest and competence, I should look up at technologies and models which are really compatible with environment, which are sustainable, and which are conducive to the welfare of number of people, larger number of people. Say, you know, rural areas, or we are not distinguishing rural from urban or something like that, but large number of masses who need it, for them something should be contextual, usable, and the satisfaction would only come when I would really see that I have found a solution which is accepted by the people and it's doing the job that I had intended it would do. So that is the type of motivation. We started looking into that. Of course, it is not very easy, because you are trained in a certain manner and then you have to change your trend. So it requires something. If we follow these things, then our training also will incorporate those dimensions that will become, by the time we complete our own PhD work or initial sort of training, we will become competent to look at the problem also in a realistic manner. Doesn't matter. So, in that context, we started looking. Let's look at the energy, because energy was our field. Presently, what is the model? What is the vision? Presently, one thinks that we will develop the villages, we will give energy to the villages as much as they want for their agriculture, for their other needs. How would it come? It would come either in the form of electricity. How will electricity be produced? It will be produced either from coal or from gas or from oil, and in a centralized manner. There will be a national grid. It will produce as much electricity as is needed by the country. Now, presently, 1 lakh megawatt is our capacity, but it is very much short of our demand. So, another 1 lakh will be there, and so on and so forth. It became very clear to us that this way, we are only increasing, this particular pattern of depleting fuels, pollution, centralized production, wastefulness, and things like that. So, this is how the needs will be fulfilled. And we also know what is the state of availability of things. The villages that have been electrified, how much is the availability of diesel, how much is the availability of electricity, and what is the state of things. Okay. Now, if one wants to really live in a sustainable way and promote employment in the rural area, they must be able to use energy that is naturally available in their share. Supposing you have a village and the area which is in command of that village, maybe some forest is there, maybe some fields are there, some open land is there. So, in a certain area, there is a number of people. Should we not visualize the way in which their real, genuine energy needs may be satisfied in a manner which is compatible with nature? So, what is the demand? What are the major, sources that can be available? Number one, the human body is the first source. The human body is a mechanism, is the source. It is being used so much, but it must be used optimally in the sense, whatever is good for the body. ये तो जरूरी है, body से कुछ तो physical काम करना ही चाहिए. अभी जो हम नहीं कर रहे हैं वो बॉडी के लिए खराब हो रहा है, तो उतना काम हम करें उससे एनर्जी मिले उसका यूज करें. वन सोर्स. द अदर वेरी वेरी कंपेटेबल सोर्स विच हैज बीन देयर ट्रेडिशनली एंड विच हैज बीन रिप्लेस्ड जस्ट बिकॉज वी ब्रॉट इन इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम आउटसाइड और द डीजल फ्रॉम आउटसाइड, दैट इज द एनिमल सोर्स, द बुलक्स, द कैमल, द हॉर्स, थिंग्स लाइक दैट. देन द बायोमास. देयर आर वेरियस पॉसिबिलिटीज इन विच दिस बायोमास कैन बी यूज्ड. One very, very attractive possibility is that whatever is the moist biomass, the excreta of animals, the human beings, the agro waste, such other things, that all must be, recycled. It must be,
know, digested, it must be methanated, and you can get energy on one hand, you can get manure on the other. Why should not this not be done? You know, it adds the value right there. It can be done by a technology which is handleable by the villagers. You know, it's a fairly simple technology, and we must devise ways and means to utilize both these things locally. So this must be used. There are other also sources of biomass which are available there. You must evolve suitable technologies which are, you know, techno-economically feasible and which can be used. So you can use what is being talked about as biodiesel. You can use ethanol. These liquid fuels can directly be used. Then you can use the dry biomass, the partial combustion of which gives us the producer gas, the gasifiers. So these are the possibilities. Then some of the loose biomass which cannot be burnt effectively can be briquetted, can be turned into, you know, solid briquettes, and those briquettes can be used as a good, you know, smoke-free solid fuel. So like that, these are the various possibilities. Why should they not be used? They are not being used today. We try to find out the reason for that. And we also try to look at technologies which can make it happen. It so appears, it so, you know, comes out that they are not impossible technologies. They are not such technologies which will come from somewhere, from the Mars or somewhere. They are normal technologies. The only thing is, as of today, we have not given thought that we must move away from the non-renewable. The non-renewable are set in the system. They are being given support. Everybody is working in front of for them. Technologies are well developed for them. And in spite of all their disadvantages, they are only being, you know, pushed. So this is the comparison. Now, it clearly brings forward a task in front of us, a task for creating suitable technologies and then creating systems so that using these technologies, the rural people themselves, on one hand, they can be given employment. On the other hand, they are able to become sufficient to that extent, at least. Jitna unke paas ye resource available, iska to sahi prayog hona chahiye na. Isi tarah se fir jo hydel aata hai, streams and the rivers that or wind aata hai. To is tarah ki cheezon mein pura ek spectrum dimag mein aata hai. Ab sawal ye uthta hai कि इसको आज के संदर्भ में ये क्यों नहीं चल रही है, क्या टेक्नोलॉजिकल लेवल उसको इवेल्युएट करने की बातें हैं, उसमें गैप समझ में आने लगे और उन गैप्स को भरने की दिशा में रिसर्च आगे बढ़ने लगी. तो उस दिशा में कई चीजें हुई, आपको कुछ एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ. यस सर, क्वेश्चन इज एवरी टाइम वेरी फ्रिक्वेंटली यू स्पीक द वर्ड यू नो ऐसा लगता है कि आई नो एवरीथिंग. So do you speak these words purposefully to place myself or ourselves on a very high platform or something is a contradiction? मैं और विजिलेंट हो जाऊंगा लेकिन मैं और विजिलेंट हो जाऊंगा लेकिन कई चीजें मुझे लगता है कि आपको पता होंगी क्योंकि आप फील्ड में हैं, है ना. आपने जैसे मीडिया में चीजें सुनते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, तो उस हिसाब से मैं उसको इंगित करने के लिए आती हूँ. आई टी की चीजें कल जरूरी आती है. ठीक ठीक है. तो लेट सी, आई बी लिटिल मोर विजिलेंट एंड ओनली से थिंग्स व्हेन आई एम श्योर दैट यू मे बी नोइंग इट, बट एनीवे यू मे नॉट बी नोइंग इट. ठीक बात है, क्योंकि वो मतलब उस तरह के एनवायरमेंट के साथ यू मे बी एक्सपोज टू सडनली, यू मे नॉट बी एक्सपोज. पर जो मैं बता रहा हूँ वो भी एक सहज चीजें हैं, उनको उस पर ध्यान देकर थोड़ी सी सहज स्वीकृति है. हाँ ठीक बात, नेचुरल एक्सेप्ट. तो अभी इस संदर्भ में फिर हमने कुछ जो फोकस किया तो उसके दो तीन एक एग्जाम्पल्स आपको मैं देना चाह रहा हूँ. फॉर एग्जाम्पल, एक तो ये था कि हमने पाया कि जो बायोगैस है 50 साल से हमारे देश में इसको गवर्नमेंट प्रमोट करने की कोशिश कर रही है. एवीआईसी एजेंसी है जो बायोगैस प्लांट लगाती है, उन्होंने डेवलप भी किए हैं, वो देश में लगाए भी हैं, और ज्यादातर ये उसका रिस्पांस आता है कि वो प्लांट चलते नहीं है ना.
वो लोग उसमें ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं है, लोगों को सब्सिडी जाती है, लोग सब्सिडी ले लेते हैं और नहीं करते, ऐसी तरह की चीजें। तो उससे हमें ये बात भी नजर आई कि अभी जो प्रोग्राम बायोगैस का चला या जो भी टेक्नोलॉजी अभी प्रमोट हुई, एक तो वो इस तरह की टेक्नोलॉजी जिसकी इमीडिएट नीड उस व्यक्ति को महसूस नहीं हुई, ना ही उसको कोई ऐसा बेनिफिट हुआ कि वहां पे उसको एक तरह से अपने व्यवसाय में इंटीग्रेट कर पाए, है ना, या अपनी एग्रो प्रोसेसिंग में इंटीग्रेट कर पाए, है ना। तो उस तरह की कुछ गैप्स वहां समझ में आए, उन गैप्स को ब्रिज करने की दिशा में कुछ काम हुआ, जैसे कुछ इंजन का कन्वर्शन किट डेवलप हुआ या स्लरी प्रोसेसिंग के लिए कुछ प्रोसेसिंग डेवलप हुई जो स्मॉल स्केल पे इफेक्टिव हो सकती है। एक और नई चीज ये की कि अगर मान लीजिए लार्ज स्केल पे आप बायोगैस प्रोग्राम करना चाहते हैं जहां पे या तो डेयरी है, पशु ज्यादा है, गौशाला है या विलेज है, विलेज में तो होंगे हजार पशु भी होंगे, है ना, तो वहां से मान लीजिए आप पूरे विलेज से यू कलेक्ट ऑल द गोबर और वो कलेक्ट करके आप उसका गैस बनाएं और उसकी स्लरी बनाएं और उसको आप कमर्शियली अपने विलेज में ही उसको यूज कराएं, है ना। तो इस तरह का एक सिस्टम बनता है तो वो रिसोर्स एक तो इको फ्रेंडली वे में यूज होता है, है ना, जितना वो न्यूट्रिफिकेशन होना था वो सब होता है, फर्टिलाइजर की क्वालिटी बढ़िया है वो जो इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर उसमें हेल्प करेगी और क्लीन फ्यूल आपको मिलेगा। पर सवाल ये था कि इसका सिस्टम बनना चाहिए और ऐसा सिस्टम जो एक एंटरप्रेन्योर उसको कर सके, तो उसके लिए जो जो रिक्वायरमेंट है और सिस्टम यूटिलाइजेशन है वो किया गया। उसमें एक बात ये भी निकल के आई कि जब लार्ज स्केल पे गैस बनती है और उस गैस को मान लीजिए हम ऑटोमोबाइल में प्रयोग करना चाहते हैं या ऐसी जगह प्रयोग करना चाहते हैं जहां से वो प्रोडक्शन से थोड़ा दूर है, तो इट इज एडवाइजेबल टू एनरिच दैट गैस। उससे जो गैस निकलती है बायोगैस उसमें 60% मीथेन होता है जो कि फ्यूल गैस है और 40% जो है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड होता है जो कि इनर्ट गैस है। तो वी हैव डेवलप्ड ए टेक्नोलॉजी टू इफेक्टिवली रिमूव दिस कार्बन डाइऑक्साइड सो दैट यू कंपैक्ट, यू मेक द वॉल्यूम नियरली हाफ 60% की वॉल्यूम, एंड देन यू बॉटल इट इन टू द प्रेजेंटली अवेलेबल सीएनजी सिलेंडर्स। तो क्या हो गया कि एक रिन्यूएबल फ्यूल एग्जैक्टली उसी क्वालिटी का तैयार हो गया जो कि सीएनजी सिलेंडर्स में मिलता है। और उससे अभी क्योंकि सीएनजी की टेक्नोलॉजी तो अवेलेबल ही है ना, ऑटोज आर अवेलेबल, कार्स आर अवेलेबल विच आर यूजिंग सीएनजी, नाउ दिस इज रिन्यूएबल सीएनजी। तो ये रूरल ट्रांसपोर्ट के लिए एक अच्छी संभावना निकल के आई है, ठीक है। ये जब बात आगे बढ़ी तो लोगों का ध्यान इसकी तरफ गया, तो न केवल गांव में, शहरों में एक प्रक्रिया अभी वो हो रही है, प्रकट हो रही है कि लगभग हर शहर में जो डेयरीज होती थी छोटी छोटी इधर उधर वो गंदी करती थी, अब म्यूनिसिपलिटीज चाहती है कि डेयरी जो है शहर से बाहर एक क्लस्टर में है, तो धीरे धीरे हर शहर के बाहर वो डेयरियां निकाल रहे हैं। जब वो बाहर निकालते हैं तो वहां पे करीब 2,000-5,000 तक पशु हो जाते हैं और उनका ये सारा एक्सक्रीटा बहुत बड़े स्केल पे अवेलेबल है ना, तो उसको हैंडल करके एक सिस्टम विजुलाइज किया जा सकता है, हम लोगों ने किया है, तो उसको करके उसको गैस बनाया जाए और उसकी बॉटलिंग की जाए, उस बॉटलिंग का प्रयोग कर दिया जाए, तो एक सिस्टम बन गया है ना। और डेयरीज भी जो है वो कंपेटेबल हो गई और न केवल ये रूरल एरिया में एप्लीकेबल, अर्बन एरिया में भी एप्लीकेबल। इसी तरह सीवेज डिस्पोजल के रूप में भी वो गैस जो निकलती उसका भी ऐसी प्रयोग करते, ये बात काफी पसंद आई लोगों को, एमएनआरई को पसंद आई और एमएनआरई ने इसको एक नेशनल प्रोजेक्ट के रूप में स्वीकार कर लिया। नाउ दे आर टेकिंग दिस आइडिया ऑन द कमर्शियल लेवल, तो उन्होंने 100 इस तरह के प्लांट लगाने की स्कीम तैयार की है, दे आर गिविंग ग्रांट टू पीपल टू एंटरप्रेन्योर, दे हैव इनवाइटेड एंटरप्रेन्योर्स कि आप इस तरह के बड़े बड़े प्लांट बॉटलिंग के साथ में लगाइए और उसको चला के दिखाइए ताकि लोगों को समझ में आए और ये चीज आगे जाए। तो एक उदाहरण के रूप में ये बात मैं आपके सामने रख रहा हूं। इसी तरह से दूसरी एक टेक्नोलॉजी जो काफी इस दिशा में सक्षम हो सकती है कि बेसिकली ये एक तरह का अंडरस्टैंडिंग कि एनिमल इज अ वेरी होलिस्टिक रिसोर्स और एनिमल और ह्यूमन बीइंग की कंपेटेबिलिटी वी हैव ऑलरेडी सीन दैट इट इज वेरी मच देयर, वी वॉन्ट एनिमल्स यू नो इन कंजंक्शन विद यू नो अवर लिविंग। और ऐसा तो नहीं है जैसे अभी हो गया कि गाय को हम रखेंगे कि वो दूध देती है और जो मेल है, जो ऑक्स है या बुल है, उसका कोई प्रयोग नहीं रहा क्योंकि ट्रैक्टर है या और चीजें हैं, बैलगाड़ी भी नहीं है,
तो उसको हम काट के खा जाएंगे। तो इस तरह की जो विसंगति पैदा हो गई इन सब चीजों की वजह से भी एक समझ में आई बात कि एनिमल बेसिकली बहुत होलिस्टिक रिसोर्स है, पीपल फ्रेंडली है। छोटे छोटे आदमी एनिमल पाल के अपना गुजारा कर सकता है, उसके पास उसका अपना एनर्जी सोर्स हो सकता है, प्रोवाइडेड एनिमल से गैजेट्स चलाने के लिए कोई बीच का इस तरह का कन्वर्टर सही तैयार हो जाए जो एनिमल पावर को इफेक्टिवली उस तक ले जा सके। तो इस पे कई तरह के काम हुए हैं और आगे भी होने की संभावना है, इस पे खूब प्रोजेक्ट मतलब विजुलाइज हो रहे हैं। सवाल ये उठता है कि अगर इस टेक्नोलॉजी को हम एस्टेब्लिश करते हैं, है ना, अभी ये सब भी हो रहा है। एक प्रोजेक्ट में हम क्या कर रहे हैं कि जैसे मतलब दो एनिमल ही नहीं, चार छह एनिमल्स को, है ना, एक जगह उनको चलाया जाए और बीच में कन्वर्टर हो, उनकी पावर को लेके शेफ्ट के द्वारा एक पूरी वर्कशॉप में दिया जा रहा है, एक खादी की वर्कशॉप है जयपुर के पास, तो वहां पे उस पावर को दिया जा रहा है। तो बैल चलेंगे और उस शेफ्ट से खादी मशीन भी चलेगी छोटे लेवल पे, तो पूरी वर्कशॉप जो है वो बैल चालित हो जाएगी, है ना। इस तरह की बहुत संभावना निकल के आ रही है। तो जो इंटरवीनिंग टेक्नोलॉजी है उस पर अगर हम ध्यान देते हैं, उसके लिए दैट इज नॉट ट्रिवियल, उसमें बहुत ध्यान की जरूरत है, उसमें विशेषज्ञता भी चाहिए, उसमें मतलब पूरी नॉलेज भी चाहिए। उसको अगर सही इवॉल्व किया जाता है, उसको फील्ड वर्दी बनाया जाता है, तो बहुत संभावना निकल के आती है ना, कि एनिमल जो इतना खाली भी रहता है वो गांव में काफी छोटी इंडस्ट्री को चलाने में, एग्रो प्रोसेस को चलाने में बहुत समर्थ हो सकता है, ठीक है। तो दूसरा ये बात, तीसरी ये जो हाइडल वाली बात है, ये अभी ज्यादा प्रयोग तो हिली एरियाज में किए, बट दिस इज ऑल्सो वेरी पोटेंशियल, ये प्लेन्स में भी हो सकते हैं, हिली एरियाज में भी हो सकते हैं। जैसे एक साइट कर रहा हूं जो हमने प्रयोग किए हैं, उसका एक उदाहरण दे रहा हूं, देहरादून मसूरी के पास एक ऑर्गेनाइजेशन है हेस्को, और वो वहां पे एनजीओ है, वो काम करती है बड़े एरिया में। तो उस एरिया में पहले भी ट्रेडिशनली घराट के नाम से ये ग्राइंडिंग मिल्स थी, विच वर रन बाय वाटर टर्बाइन, पंचक्की, जिसको पहले पंचक्की कहते हैं, देयर इज वन ओल्ड डिजाइन ऑफ पंचक्की। अब आज जो आदमी सुनता है यार पंचक्की या पवन चक्की ये क्या है यार, तो तब होती थी, है ना। सवाल ये है कि अगर हमको समझदारी से हम देखते हैं तो हम ये रियलाइज करते हैं कि बेसिक रिसोर्स वो होलिस्टिक है, वो डिसेंट्रलाइज भी है, वो इको फ्रेंडली भी है, और आराम से उससे हम एनर्जी ले सकते हैं, प्रोवाइडेड हम अपनी टर्बाइन और जो बाकी सिस्टम है उसको वेल डिजाइन कर लें, है ना। उस पर हमारा काम हुआ है और हमने अलग अलग सिचुएशन के लिए वो टर्बाइन डिजाइन किए, बाकी सिस्टम भी डिजाइन किए, करीब 8-10 जगह ये सिस्टम लगाए गए, और इनसे बहुत संभावनाएं आती है कि जिसे एक आदमी छोटी वर्कशॉप चला रहा है, ग्राइंडिंग मिल तो चलती है, और जनरेटर लगा के थोड़े एरिया में एक छोटे विलेज के लिए, पहाड़ी विलेज के लिए इस तरह से इलेक्ट्रिसिटी बनती है, 2-3 जगह वो भी लगाई है, लगाई। तो अब सवाल ये उठता है कि हम लोग उस पर ध्यान दें, उस सिस्टम को जितना अपनी कल्पनाशीलता से उसको आज के लेवल पे डेवलप कर दें, है ना, उसको इफेक्टिव बना लें, तो बेसिक रिसोर्स जो है वो होलिस्टिक है और जो सॉल्यूशन निकलेगी वो इको फ्रेंडली होगी, पीपल फ्रेंडली होगी, उनको सेल्फ सफिशिएंट बनाएगी और सारी चीज से फिट करेगी। व्हाई शुड वी नॉट यूज इट, इट इज गोइंग ऑल वेस्ट एंड वी आर अगेन एंड अगेन हार्पिंग कि भाई बिजली की कमी है और रिसोर्स इसकी फॉसिल फ्यूल की कमी है। अब इसमें आप कंपेटिबिलिटी देखिए कि एक तरफ हमको ये कमियां नजर आ रही है, दूसरी तरफ वी आर एम्बार्किंग ऑन डबलिंग अवर मेगावाट्स ऑन दिस बेसिस अलोन। तो ये जो विरोधाभास है ये इसीलिए है क्योंकि हमारी अंडरस्टैंडिंग में वो बात जमी नहीं है। इतनी सी बात है कि भाई कुछ भी हो, चलो 30 साल के बाद खत्म हो, 50 के बाद खत्म हो, वो कोई क्राइटेरिया नहीं है। क्राइटेरिया ये है कि हम चैलेंज देते हैं आप अपने इंजीनियर्स को कि जितने भी ये होलिस्टिक रिसोर्स की पॉसिबिलिटीज हैं इनके लिए आप सोल्यूशन डिवाइज करिए, गवर्नमेंट या एनजीओ या एजेंसी उन सोल्यूशन को लगाएं, उनका इवेल्युएशन हो, उनका स्टैंडर्डाइजेशन हो, उनको प्रमोट किया जाए, कम से कम जितनी पोटेंशियल आज मिल सकती है उतनी तो मिलनी चाहिए, है ना। ये एक्चुअली विकास की संभावना खोलता है ना? इसी के साथ जुड़ी हुई प्रोडक्शन सिस्टम उस पर भी हमने काम किया। जैसे अभी तो क्या हो गया, गांधी जी के टाइम पे काफी विरोध हुआ था ये मिल्स और खादी के संदर्भ में है, उस सारी चीज को स्वतंत्रता आंदोलन में यूज हुआ, उसके बाद जब स्वतंत्रता मिल गई तो वो सारी चीज भी हमने फेंक दी, फिर वापिस तो आ गए हम बड़ी बड़ी मिल्स के ऊपर और बड़ी बड़ी कॉटन प्रोसेसिंग के ऊपर। अब सवाल ये उठता है
कि अगर आपको टेक्नोलॉजी को रूरल एरिया में लोगों को उसको कॉम्पिटेंट बढ़ानी है तो आपको डाउनसाइजिंग की जरूरत है, आपको ऐसे सिस्टम को वायबल बनाना चाहिए जो छोटे स्केल पे ऑपरेट कर पाए। उसके लिए अभी डिजाइन करेंगे, है ना, बड़ी बड़ी मशीनें हैं, बड़े बड़े रूम्स हैं, है ना, ऑटोमेटेड है सारी चीजें, है ना, वो तो एक बड़ी मिल को चला सकती है, लेकिन पूरी जो प्रोसेस है वो छोटे लेवल पे प्रोसेसिंग फ्रॉम कॉटन टू क्लोथ, ये हमने डेवलप किया है, एमग्री में डेवलप किया, और इसकी बेसिस पे रूरल एंटरप्रेन्योरशिप प्रमोट हो सकती है, और इसके लिए जो एनर्जी चाहिए वो भी ऐसी हो जो लोकली अवेलेबल हो जाए, तो ये संभावनाएं होती है। ठीक है, दो तीन चीज जस्ट मेंशन के लिए, वी विल क्रॉस ओवर दिस। क्या टाइम हो गया? 6 बज चुके ना। हाँ, ये कहाँ कहाँ हुआ है? इसका हाँ, ये जो मैं बोल रहा हूं सारा, ये प्राइमरीली आईआईटी दिल्ली ने किया है, काफी इसका काम दिल्ली में हुआ है और काफी इसका काम वर्धा में भी हुआ है, और कुछ काम जो है वो फील्ड में हुआ है लगा के उसमें टेस्ट करने का, पर प्राइमरीली आईआईटी दिल्ली के का ही काम मैं बोल रहा हूं। यू कैन सी दिस, ऑफकोर्स आई हैव रिपोर्ट्स ऑन देम, आई हैव सीडीज, यू कैन सी, इनफैक्ट वी आर ट्राइंग टू प्रिपेयर अ सीडी टू यू नो टेक सम ऑफ दी सक्सेस स्टोरीज फॉर यू नो बेनिफिट ऑफ ऑल, इट दैट विल टेक सम टाइम, बट दीस थिंग्स आर गोइंग टू यू नो। बुक में तो सिर्फ इंडिकेशन दिया है ना, इफ यू वॉन्ट टू रीड मोर ऑफ दिस, या आई कैन गिव यू दिस सोर्स, या लेट मी मेंशन, लेट मी मेंशन टू और थ्री मोर एरियाज विच आर यू नो वेरी यू नो अट्रैक्टिव दिस रेफरेंस। देखिए, ट्रेडिशनली देर वॉज अ सिस्टम ऑफ वाटर मैनेजमेंट, वाटर शेड मैनेजमेंट, यू नो हर जगह यू यूज टू हैव रिजर्वायर्स, वाटर बॉडीज विच वुड इफेक्टिवली कलेक्ट वाटर फ्रॉम दी वाटर शेड एरिया, रेन शेड एरिया, है ना, और वो पानी साल भर के लिए उपलब्ध होता था। अब जब से हमने ये बिजली और डीजल वाला मामला आया है वो खत्म हो गया, दैट हैज बिकम रेट्रोग्रेड। अब उसके चलते हुए इतनी समस्याएं हो रही है ना, एक तो अभी तो एनर्जी नहीं मिल रही है, दूसरा जो पानी निकल रहा है ग्राउंड वाटर उसका लेवल डिप्लीट हो रहा है। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग एंड वाटरशेड मैनेजमेंट, ट्रेडिशनली देयर यूज टू बी टेक्निक्स विच कैन बी फर्दर इम्प्रोवाइज विद प्रेजेंट यू नो टेक्नोलॉजी लेवल्स, एंड दे मस्ट बी डन बिकॉज दैट इज वॉट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इको रेस्टोरेशन। हमें इस तरह के उदाहरण अभी उसमें आए हैं, संज्ञान में आए हैं, जैसे एक मैं बात बताता हूं, ये ऑरोविले है पांडिचेरी में जो मदर के यू नो इंस्पिरेशन से बना है, इट इज अ ह्यूज एरिया ऑफ 2000 यू नो हेक्टेयर्स, 2000 हेक्टेयर्स, एंड दे शोड अस अ मूवी दैट सीडी 40 इयर्स बैक इन 68 इट वॉज ए टोटल प्लेटो, नॉट इवन यू नो इफ देर वर देयर वन और टू ट्रीज हेयर एंड देयर, टोटली बैरन एंड ऑन द सी साइड, सो दैट देर वॉज सो मच ऑफ यू नो डिग्रेडेशन ऑफ द सॉइल कि वहां पे वो रवीन्स बने हुए थे। उस एरिया में उन्होंने काम किया है, अब ऑफकोर्स 40 साल हुए हैं, लेकिन अभी तो उसको देख के लगता है सच अ थिक फॉरेस्ट, यू नो इतना वाटर मैनेजमेंट हुआ है, सारा अपना पानी वो संचित करते हैं, उसका प्रयोग करते हैं। और खैर, वो लोग काफी और टेक्नोलॉजीज भी उन्होंने डेवलप करी है, जैसे कंस्ट्रक्शन की टेक्नोलॉजी है, इको फ्रेंडली लो कॉस्ट कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजीज, वाटर रिसाइकलिंग। कहने की बात यह है कि हम इस दिशा में देख सकते हैं कि भाई अपनी ऊर्जा की नीड, अपनी फूड फॉर्डर वाली जो नीड है, और वाटर मैनेजमेंट जो है, वाटर सैनिटेशन एंड वाटर हार्वेस्टिंग ये वाली, और जो छोटे व्यवसाय हैं उनको ध्यान में रख के अगर हम एक विजुलाइज करें कि इस तरह की कम्युनिटी लिविंग में ये टेक्नोलॉजीज पोटेंशियल होंगी, उनको डेवलप करने में हम कहां तक अभी हैं और क्या आगे करना चाहिए, दिस विल बी ए वेरी गुड यू नो एनालिसिस सर्वे फॉर अस टू गिव अस द राइट डायरेक्शंस फॉर डूइंग रिसर्च एंड टू यू नो विजुलाइज पॉसिबिलिटीज ऑफ सस्टेनेबिलिटी। देयर इज अ लॉट विच कैन बी डन एंड सम पीपल आर डेफिनेटली वर्किंग इन दैट डायरेक्शन। अब आप कुछ पूछिए, एग्जैक्ट साइज लोकेशन ऑफ दिस, हाँ ठीक
नहीं मैंने बताया तो ऐसा ही है कि कुछ हम वेबसाइट आपको दे सकते हैं है ना, और कुछ रिपोर्ट्स हमारे पास अवेलेबल है ना? वैसे तो इतने शोध हैं उसमें, जैसे काफी चीजें एमएनआरई से पता लग सकती हैं, काफी चीजें मैंने बताया उसमें ये जो अपना ऑरविल है उनके वेबसाइट पे मिल सकती हैं, तो आई कैन प्रोवाइड सम इन्फॉर्मेशन ऑन दैट। जो हम लोगों ने डेवलप किए उनकी तो दे ही सकते हैं, उसमें तो कोई बात नहीं। सर 40 इयर्स बैक इट वाज ऑल्सो दैट दिस राजस्थान द डेजर्ट इट वाज इंक्रीजिंग टुवर्ड्स दिल्ली बट एट अ वेरी बिग स्पीड, सो टू चेक द स्पीड दे कुड नॉट डू एनीथिंग बट स्टार्टेड पल्सेशन एंड नाउडेज दिस डेजर्ट इज रिड्यूसिंग टुवर्ड्स डेजर्ट ओनली इट्स कैटिंग इंक्रीजिंग, सो सम ऑफ द एरियाज यू गो टू डेजर्ट जस्ट 20 इयर्स बैक एंड टुडे इट इज एंटायरली डिफरेंट। ये वाटर रेस्टोरेशन का जो प्रोग्राम हुआ है तरुण भारत संघ ने राजेंद्र सिंह जो किया है, पानी बाबा तो उन लोगों ने भी किया है, दैट इज ऑल्सो समथिंग यू नो रियली वर्थ गेटिंग एनकरेज अबाउट। मतलब कहने की बात ये है, ये सारी डिस्कशन का सेंट्रल जो पॉइंट है वो ये है कि आप ऐसा ना समझिए कि ये बातें सिर्फ हवा में है ना, ये बातें फिजिबल है, केवल अभी कमी यह है कि हमारे कन्विक्शन में यह आया कि नहीं कि ये करने लायक है या नहीं है, बस ये प्रॉब्लम। एक्सपोजर इज नॉट देयर, मीडिया एक्सपोजिंग क्राइम, एक्सपोजर इज नॉट देयर एंड अवर अंडरस्टैंडिंग इज नॉट देयर, सो दैट वी आर नॉट एबल टू इवेल्युएट थिंग्स प्रॉपरली। एक्चुअली मैं उसमें ऐड करना चाहूंगा, आपने जब बात की कि मेन स्ट्रीम जो मीडिया है और मल्टीनेशनल्स के जो वेस्टेड इंटरेस्ट है वो इस बात को, जैसे इन्होंने कहा ना कि मीडिया में इसको माना है, तो वो कारण वही है कि वो एक्चुअली चाहते नहीं है। डिसेंट्रलाइज होने से उनकी तो नेसेसिटी खत्म हो जाएगी। जैसे पावर के बारे में तो आप जानते हैं कि मतलब एक कई ऐसे उदाहरण है कि वो उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है। मेरे पास एक क्लिपिंग था न्यूज पेपर का, वो काफी इम्पोर्टेंट था, प्रेसिडेंट के ऑफिस से निकली हुई न्यूज थी। प्रेसिडेंट पे प्रेशर कर रही है अभी की जो इंडस्ट्रियल लॉबी है कि इन्वायरमेंटल क्लियरेंसेस को हटा ही दिया जाए। दैट वाज द वेरी इम्पोर्टेंट न्यूज एक ही कॉलम की थी, लेकिन इन्वायरमेंटल क्लियरेंसेस रहे ही नहीं और उनके प्रोजेक्ट्स इंप्लीमेंट हो, दैट वाज द न्यूज एंड इट वाज जस्ट सच अ स्मॉल न्यूज बट इट वाज वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट। ये सब तो टेंडेंसीज होंगी जिनको इमीडिएटली जो प्रॉफिट मोटिवेटेड इंडस्ट्रीज हैं या कॉरपोरेशन हैं दे आर प्रिवेंटिंग एक्चुअली लगेगा, पर हमें उससे बहुत ज्यादा मतलब विचलित होने की क्या मतलब जरूरत है। एक और मेंशन कर दूं, एक और बड़ी संभावना बैम्बू के प्रयोग से है ना। बैम्बू के प्रयोग से अभी तक हम लोग देखिए बैम्बू जो है ट्रेडिशनली तो प्रयोग हुआ ही है, हट से झोपड़ियां बनाते हैं और मकान बनाते हैं, लेकिन अभी ये तो सामने ही आया कि दिल्ली में मॉडल्स बने हुए हैं, डॉक्टर सुधाकर इस पर बड़ा काम कर रहे हैं कि मतलब सो मेनी थिंग्स हैव कम टू लाइट। बैम्बू का ट्रस डिजाइन किया है विच इज एज गुड एज यू नो स्टील ट्रस एंड मच लाइटर है ना, और उसको अभी स्ट्रक्चर लेबोरेटरी में उसको स्टैंडर्डाइज किया जा रहा है, मतलब उसकी टेस्टिंग जो यू नो यूटीएस से टेस्टिंग होती है सारी चीजें होती है, क्योंकि अभी इन सब चीजों की जरूरत है, अभी कोर्ट्स में ये चीजें आई नहीं है। अब अगर कोई ये भी कहे कि भाई ये आप ये डिजाइन यूज कर सकते हैं, दिस विल नॉट बी एक्सेप्टेड बिकॉज दे हैव टू गेट स्टैंडर्डाइज्ड एंड देन एनकोडेड है ना, कम इनटू आवर स्टैंडर्ड्स एंड देन बी ऑपरेबल, तो उस पर काम करने की जरूरत है ना। बैम्बू ट्रसेस, बैम्बू कॉलम्स, बैम्बू लेमिनेट्स, सो मेनी थिंग्स यू नो ऑफर पॉसिबिलिटीज ऑफ सस्टेनेबल टेक्नोलॉजीज। इतने बिल्डिंग के डिजाइन जो है यू नो मड ब्लॉक से, सी आई वॉज अमेज्ड मड ब्लॉक को थोड़ा सा उसमें सीमेंट मिला के 5% सीमेंट, बाकी मड है, कंप्रेस्ड मड ब्लॉक विथ जस्ट 5% सीमेंट यू नो इन इट बिकम सो गुड यू जस्ट कांट यू नो डिस्क्रिमिनेट। थ्री स्टोरी बिल्डिंग, नोबडी विल बी एबल टू से कि ये कंक्रीट की बिल्डिंग बनी हुई है, ब्रिक्स की बिल्डिंग बनी हुई है या कंप्रेस्ड मड ब्लॉक की बनी हुई। अब देखिए फर्क कितना है ना, उसमें एनर्जी लगी ना उसकी बेकिंग हुई है ना, मड है वो, कल को अगर वो उसको डिस्ट्रॉय करना है तो वो टूट सकती है और वो बिल्कुल मड की मड रहेगी है ना, कोई उसमें एनर्जी भी नहीं गई, टोटली इको फ्रेंडली है, बट जस्ट लाइक यू नो पुटिंग इन ए प्रॉपर टेक्नोलॉजी यू हैव बीन एबल टू कम टू दैट लेवल। इट इज वर्थ सीइंग, दे हैव एट ऑरोविले दे हैव ब्यूटीफुल आर्किटेक्चर ऑफ यूजिंग दीज फेरोसीमेंट,
मड ब्लॉक्स एंड समथिंग सिमिलर टू दैट। तो कहने की बात यह है कि हमारा ध्यान इस तरफ अगर जाए, पीपल आर वर्किंग फॉर दिस, हम लोग उसमें इंटरेस्टेड हों, और तो हमारे लिए रिसर्च का एरिया खुलता है, हमारा एक विजन आता है ना। अगर ये नहीं संभव पाएगा तो ये बात ही बात रह जाएगी ना। अगर इको फ्रेंडली मॉडल्स नहीं बने तो फिर हम चाहेंगे ये हो जाए पर जिएंगे कैसे। तो जीने के लिए फाइनली वी हैव टू कम टू दिस लेवल एंड दैट इज रियल यू नो ऑथेंटिक रिसर्च फॉर अस। तो ये सब पॉसिबिलिटीज हैं। आई मेंशन इन पासिंग, इनफैक्ट मैंने बोला ना कि एनिमल को एज ए प्राइमोर मान के, एनिमल को ओरिजिनल सोर्स मान के, यू कैन डिजाइन सुटेबल कन्वर्टर्स, सुटेबल गियर बॉक्स एंड अदर अरेंजमेंट सो दैट इट कैन ड्राइव वेरियस गैजेट्स दैट आर प्रेजेंटली ड्रिवन बाय इलेक्ट्रिसिटी और बाय डीजल और थिंग्स लाइक दैट। इस संदर्भ में वेरी सिग्निफिकेंट अचीवमेंट हैज बीन डन हियर ओनली अंडर एंड दैट जेंटलमैन हैज बीन इंस्पायर्ड बाय डॉक्टर गणेश। अपने विवेक चतुर्वेदी हैं और कुछ और लोग हैं, देयर इज अ टीम ऑफ पीपल एंड दैट्स ऑल्सो अ गुड एग्जाम्पल ऑफ हाउ मोटिवेटेड एंटरप्रेन्योर्स एंड पीपल यू नो हु आर इन द फील्ड दे कैन कंट्रीब्यूट टू इनोवेशंस प्रोवाइडेड के उनका एक नजरिया उस तरफ मुड़ जाए। तो ये लोग यहाँ पे फार्म है उसमें प्रयोग कर रहे हैं एंड दे हैव डेवलप्ड ए टेक्नोलॉजी विच आईआईटी हैज इवेल्युएटेड। इनफैक्ट वी हैव टेकन अप अ प्रोजेक्ट टू स्टैंडर्डाइज द टेक्नोलॉजी नाउ। तो वो इट इज अ बुलक ड्रिवन पंप विच इज वेरी इफेक्टिव एंड द फ्लो रेट इज ऑल्सो गुड एंड द पंप इज अ पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप ऑफ पंप विच कैन यू नो ड्रॉ वाटर फ्रॉम इवन डीपर लेवल्स। तो ये संभावनाएं निकल के आ रही है और इन संभावनाओं के साथ मिलकर अब देखिए बुलक ड्रिवन पंप हो, उसके बाद में एनिमल ड्रिवन एग्रो प्रोसेसिंग के कोई और गैजेट्स हो, आपके पास ऑर्गेनिक फार्मिंग या इको फ्रेंडली फार्मिंग की टेक्निक हो, एक तो पूरी फार्मिंग का कॉस्ट रिड्यूस होगी, इट विल बिकम इको फ्रेंडली, सक्सेसिवली इट विल एनरिच द सॉइल और किसान समृद्ध होता जाएगा। अभी आपको तो पता ही है जो किसानों की जो जो सुसाइड्स हैं विदर्भ में और जगह आंध्र प्रदेश में, जगह जगह किसान सुसाइड करते हैं, उसका क्या कारण है? यही कारण है कि अभी जो मॉडल उन्होंने अडॉप्ट किया है वो इतना कॉस्टली हो गया, जरा से भी कहीं फेलियर हो गई एकदम पूरा स्मैश हो गया। और ना भी हो स्मैश, जहां पे ग्रीन रेवोल्यूशन भी बोलते थे वहां पे सॉइल डिग्रेड हो रही है ना, वाटर लेवल रिप्लीट हो रहा है ग्राउंड वाटर लेवल। तो इन सब की सॉल्यूशन कहां है? इन सब की सॉल्यूशन तो ऐसे ही मेथोडोलॉजी में ना, ऐसे ही मॉडल्स में जो इन एन इको फ्रेंडली मैनर विच कैन फिट इन द सिस्टम। तो उसमें बहुत संभावना है इस तरह के मॉडल को विजुलाइज करने। ठीक, बिल्कुल वी शुड नॉट इसको रहेट कर इसमें अभी देखिए, मैं जैसे बता रहा था पिछले 7-8 साल में हमको ये मौका मिला कि पूरे देश में आर्टिसंस किसे कांटेक्ट करने का या कुछ किसानों से कांटेक्ट करने का या फील्ड इनोवेटर से। तो एक बात ये भी समझ में आई डॉक्टर विद्यासागर कि जब इस तरह की बात हम करते हैं लोग अलग अलग प्रयोग तो करते हैं, है ना, चीज को कोई मतलब हम जुगाड़ से मतलब कुछ एक लेवल तक देख लेते हैं, पर ऐसा सिस्टम अभी बना नहीं है ना कि जिसमें वो टेक्नोलॉजी प्रॉपरली इवेल्युएट हो बाय एक्सपर्ट्स, एक्सपर्ट्स उसमें अपनी योग्यता के अनुसार उसको स्टैंडर्डाइज करें, उसको ऑल इम्प्रोवाइज करें ताकि वो फील्ड वर्थी बन सके, उसको उतने ही दम पे हम कह सकें कि प्लीज जितने उससे आप जो है इसका क्या कहते हैं डीजल इंजन का इस्तेमाल कर सकते हैं तो उतने ही रिलायबिलिटी से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसी प्रक्रिया की आवश्यकता जिस पर हमको अभी काम करनी चाहिए। तो बढ़िया है, तो दीज वर द इम्प्लीकेशंस एंड आई थिंक वी ऑलरेडी स्पोकन ऑन दिस।